लगता है हमारे नसीब में नहीं है ये मीठे मीठे सेब। बहू तुम कुछ मशवरा दो, मैं क्या करूं? माँ जी, आप कालू को किसी बहाने से अपने घर बुलाइए। जब वो इधर आएगा तो मैं उसके बाग से सेब चुराने चली जाऊंगी। ठीक है बहू, तुम जाके किसी पेड़ पे छुप जाओ। फिर मानो एक पेड़ के पीछे छुप जाती है। इधर टूनी चिड़िया चिल्लाकर कहती है, कालू, ऐ कालू, जल्दी आओ मेरे घर।